एक टच स्क्रीन के द्वारा स्विच को बनाया हूँ, जो मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। और मैं कैसे बनाया हूँ ये भी आगे आपको दिखाऊंगा। मैं आपको एक दिखा देता हूँ। अगर कहीं भी मैं टच करूँगा तो ये काम नहीं करेगा। सिर्फ टच में जहाँ पे लिखा हुआ है एक स्विच का मैं सिंबल दिया हूँ, वहीं पे ये वर्क करता है और आप लोग को दिखाता हूँ। ये मेरा सही से काम कर रहा है दोस्तों। आगे मैं आप लोग को दिखाता हूँ मैं कैसे बनाया हूँ। दोस्तों ये एडेप्टर है एसी से डीसी कन्वर्ट करने के लिए, और एक मैं इसमें रिले लगाया हूँ जो एसी को इनपुट से आउटपुट देगी सप्लाई, और इधर मेरा सेंसर का है काम करेगा जो डीसी आउटपुट दे रहा है। मैं इसको पहले समय बचाने के लिए मैं ऑलरेडी पहले से कनेक्ट कर के रखा हूँ ताकि मेरा वीडियो लंबा नहीं हो, ठीक है। और मैं आपको मेरा लॉक हो गया। पहले मैं आपको ये बल्ब जला के दिखाता हूँ जो इधर मैं कनेक्ट किया हूँ। ठीक है दोस्तों, ये काम कर रहा है। मैं इसको निकाल देता हूँ। अब मैं इसका कनेक्शन कर देता हूँ। अब मैं पावर दे रहा हूँ, ठीक है। ये पावर आ गया। अब मैं दिखाता हूँ। ये दोनों एक साथ काम कर रहा है। बल्ब भी काम करेगा। ओके दोस्तों, अब मैं इसको अपने नीचे दरवाजे पे जहाँ पे हमको लगाना है वहाँ पे मैं आप लोग को लगा करके दिखाऊंगा। अब हम जो अपना डोरबेल बनाए हैं आप लोग को असेंबल करके दिखाते हैं कि हम कैसे इसको यूज करेंगे डोरबेल को। इसका जो कनेक्शन है, यहाँ मेरा जो डीसी सप्लाई है उसको मैं सेंसर में कनेक्ट करता हूँ। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए, मैं इधर दिखा दूँ। ये पावर आ गई है और मैं एक बार टच करके देख लेता हूँ। ये मेरा काम कर रहा है दोस्तों।
को छुपाने के लिए सेम टेप हम लेंगे और उसके ऊपर मैं ये टच कर देता हूँ, चिपका दे रहे हैं ताकि मेरा स्क्रू छूट जाए। ये मेरा फिनिशिंग हो गया दोस्तों। अब आपको एक बार फिर साउंड में चेक करवा देता हूँ। अगर इधर कहीं भी मैं टच करता हूँ, ठीक है, ये कहीं पे काम नहीं करेगा, सिर्फ यहाँ टच मी लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं टच करूँगा तभी ये काम करेगा। आपको साउंड मिल रहा होगा दोस्तों मेरा डोरबेल का, ठीक है, ओके।